नमस्कार, स्वागत है आप सभी का केबीसी न्यूज में। मैं हूं आपके साथ प्रियंका। बिहार के मधुबनी में शिक्षा व्यवस्था राम भरोसे है। जहां पर सरकार शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के दावे करते हैं, वहीं मधुबनी की तस्वीर देखकर आप दंग रह जाएंगे। दरअसल मधुबनी के हरलाखी प्रखंड के प्राथमिक विद्यालय पिपरौन में स्कूल के शिक्षक पंखा चलाकर गहरी नींद में सोते नजर आए। स्कूल की यह तस्वीर आप भी देख सकते हैं। किस तरह कुर्सी पर बैठकर टेबल के ऊपर पैर रखकर शिक्षक खराटे ले रहे हैं। शिक्षक का नाम मोहन कुमार है, जो विद्यालय में ड्यूटी के दौरान गहरी नींद ले रहे हैं। हमारे संवाददाता के कई बार आवाज लगाने के बाद शिक्षक मोहन कुमार की नींद खुली। भले ही स्कूल में पढ़ाई ना हो पाए, लेकिन स्कूल में आकर शिक्षक गहरी नींद जरूर लेते नजर आ रहे हैं। सर डिप्टी आवर में सोए हुए हैं सर डिप्टी आवर में सोए हुए हैं। सब बच्चे सब पढ़ाई कर रहे थे, अब सोए हुए हैं। सब बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। पंखा के सामने पंखा लगा हुआ, टेबल कुर्सी पर लगा हुआ, टेबल पर पैर रखे हुए हैं। हालांकि छात्र छात्राएं भी शिक्षक के खराटे लेने की तमाशा देख रहे थे। यह हालात है स्कूल की। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पाठक के द्वारा लगातार निरीक्षण भी किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद विद्यालय में शिक्षा व्यवस्था सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। केबीसी न्यूज के लिए मधुबनी से संतोष कुमार शर्मा की रिपोर्ट।